हेलो फ्रेंड, टेक एचडी जंक्शन में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला कि अगर आपके भी मोबाइल फ़ोन में ऐसे यहाँ से साउंड का ऐसे आवाज़ नहीं आ रहा है, जो भी आपसे बहुत आवाज़ अब कभी कल आवाज़ आ रहा है तो ऐसे बिल्कुल कम आ रहा है, जो कि यहाँ देख सकते हैं हमारा ऐसे बिल्कुल फुल है। तो अभी यहाँ से आवाज़ आने में प्रॉब्लम आ रही है, तो आपके ऐसे 2 से 3 सेटिंग आपको बताने वाले कि जो भी आपके ऐसे मोबाइल में आवाज़ का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी आपके फ़ोन का सेटिंग होगा, आप सबसे पहले इसको सेटिंग को ओपन करेंगे। सेटिंग को ओपन कर देने के बाद यहाँ से आपको नीचे में दिखाई देगा साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन। आपको क्या करना पड़ेगा, जो साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिखाई देगा, आप यहाँ से उस पर क्लिक कर देना होगा। उस पर क्लिक कर देने के बाद अगर आपके फ़ोन में ऐसे साइलेंट मोड ऑन रहेगा तो इसको सबसे पहले इसको ऑफ कर देना होगा। ऑफ कर देने के बाद यहाँ से जो भी आपका मीडिया है यहाँ से बिल्कुल ऐसे फुल रहना चाहिए। फुल रहने के बाद देख सकते हैं मेरा ऐसे पूरा ऐसे कम्प्लीटली ऐसे फुल है। तो आपको इसको एक बार कम बेसी करके इसको डाउन कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ से आपको क्या करना है, इसको ऑन कर लेना होगा। जो देख सकते हैं यहाँ से हमारा ऑन है। अब यहाँ से देख सकते हैं नीचे में दिखा देगा आपको डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन। अगर यह वाला ऑप्शन आपका ऑन है तो इसको ऑफ कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, ना ही आपका ऐसे कोई रिंगटोन बजेगा और ना ही कॉल आने पर कोई आवाज़ आएगी। तो इसको यहाँ से सबसे पहले जो ये ऑन है इसका डू नॉट डिस्टर्ब, तो इसको ऑफ कर दीजिएगा। ऑफ कर देने के बाद यहाँ से देख सकते हैं आपका वाइब्रेशन साइलेंट मोड, वाइब्रेशन और रिंग, यह दोनों ऑप्शन आपका ऑन रहना चाहिए। देख सकते हैं हमारा दोनों में ही ऑन है। ऑन होने के बाद यहाँ से देख सकते हैं आप कट करके बैक आएंगे। बैक आने के बाद अब आपको क्या करना पड़ेगा, ऊपर से भी आपको देख लेना होगा यहाँ से आपका फ़ोन ऐसे साइलेंट मोड में नहीं है। यहाँ देख सकते हैं आपका साइलेंट मोड में रहेगा तो इसको ऑफ कर दीजिएगा। देख सकते हैं मेरा साइलेंट मोड ऐसे नहीं है, इसको हट गया होगा। उसके बाद यहाँ से देख सकते वाइब्रेशन का ऑप्शन देख सकते दिखाई देगा, आपका यह भी ऑप्शन ऑन रहना चाहिए। उसके बाद अब यहाँ से सारा कुछ सेटिंग कंप्लीट होने के बाद तभी आपका साउंड का आवाज़ नहीं आ रहा है, तो आप क्या करना, अपने मोबाइल के पावर बटन को यहाँ से प्रेस करेंगे। पावर बटन को प्रेस कर देने के बाद यहाँ से आपको देख सकते पावर ऑफ का ऑप्शन दिखाई देगा। आप यहाँ से अपने मोबाइल का इसको पावर ऑफ कर लीजिएगा। देख सकते हैं मैंने पावर ऑफ कर लिया। पावर ऑफ कर देने के बाद यहाँ से आपका मोबाइल ऐसे बंद होगा। बंद होने के बाद फिर से क्या करना होगा, जो भी आपका मोबाइल होगा पावर बटन को दोबारा प्रेस करेंगे। दोबारा प्रेस कर देने के बाद यहाँ से आपका फ़ोन फिर से चालू होगा। चालू होने के बाद यहाँ से आपका जो भी साउंड में प्रॉब्लम आ रही थी वो साउंड का प्रॉब्लम आपका 100% यहाँ से सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसा करके अपने जो भी आपके मोबाइल में साउंड का प्रॉब्लम है वो आप आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो फिर बस आज के लिए बस इतना ही।